إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليك فنعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا فمن يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده ولا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد فقال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي آج کے اس نشست کی ناظمہ کا سامعات میں موجود بزرگوں کا اور میری بہنوں کا میں اسلامی طریقے سے استقبال کرتی ہوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جس کا معنی ہے آپ سب پر اللہ سبحان تعالیٰ کی سلامتی رحمتیں اور برکتیں ہوں میرے آج کے درس قرآن کا موضوع ہے راحت دل سب سے پہلے میں اللہ سبحان تعالیٰ سے دعا کرنا چاہتی ہوں کہ اللہ سبحان تعالیٰ میرے اس درس قرآن کے دوران اگر میری زبان سے کوئی ایسی بات نکلتی ہے کہ اگرچہ وہ رائی کے دانے کے برابر کیوں نہ ہو اور اے اللہ سبحان تعالیٰ آپ اس سے ناراض ہو جائیں تو اللہ مجھے معاف فرما دیجئے اور سننے والوں پر اس کا رائی کے دانے کے برابر بھی اثر نہ چھوڑیے اور اے اللہ سبحان تعالیٰ ہم سب کو ہماری موت تک اس قرآن سے جڑنے کی توفیق عطا فرمائیے آمین یا رب العالمین آج کے جو درس قرآن کا عنوان راحت پہنچانے والا عنوان ہے راحت دل یہ عنوان قرآن کے ایک مخصوص سورے پر مبنی ہے یہ وہ قرآن کا سورہ ہے جس میں جملہ 8 آیتیں ہیں 8 آیات اس میں موجود ہیں یہ وہ سورہ ہے جس کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پیارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر مکے میں نازل فرمایا یہ وہ سورہ ہے جس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ 8 آیات والے سورے میں جو بہت بڑا خزانہ ہماری زندگی میں تلاش کرتے ہیں راحت والی دلوں کو سکون والی اس کا خزانہ اللہ نے ان 8 آیات میں سمیٹ دیا جس سورے کی میں بات کر رہی ہوں وہ ہے قرآن مجید کا 94 نمبر والا سورہ سورہ نشرہ تو آئیے انشاءاللہ آج ہم اس سورے پر غور و فکر کرتے ہیں تدبر کرتے ہیں تاکہ اللہ نے جیسا قرآن میں وعدہ کیا ہے کہ تم اگر ہدایت چاہتے ہو اللہ تم کو ہدایت دیں گے ہم سب کو ہدایت دیں گے ہم آئیے اس سورے کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں سمجھتے ہیں جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ نے اس کو سمجھا ہے اور اللہ کی طرف سے ہم کو ہدایت مل جائے انشاءاللہ یہ جو سورہ ہے سورہ نشرہ ہم سب کو ماشاءاللہ یہ سورہ یاد ہے اکثر ہم امتحانات کے ٹائم اس کو زیادہ پڑھ لیتے ہیں بیماریوں سے نجات کے لیے اس کو پڑھ لیتے ہیں اگرچہ قرآن میں کسی سورے کو مخصوص کر کے پڑھنا کسی مخصوص چیز کے لیے یہ اس وقت تک ہم نہیں کر سکتے جب تک کہ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہ ہو جائے تو ہم یہ سورہ نہیں بلکہ کوئی بھی سورہ قرآن کا اللہ کی مدد کے لیے پڑھ سکتے ہیں ماشاءاللہ یہ جو سورہ نشرہ ہے آپ نے غور کیا ہوگا سورہ نشرہ سے پہلے جو ہم نے سورہ پچھلے ہفتے جو ہم نے ماشاءاللہ پڑھا تھا وہ سورہ زہا 93 نمبر والا سورہ سورہ زہا میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے جملہ 4 آیتوں میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو اللہ نے بے شمار نعمتوں سے نوازا ہے اس کا اللہ نے ذکر کیا آپ نے غور کیا ہوگا اللہ نے قسم کھائی ہے والضحیٰ واللیل اذا سجا ما ودعک ربک وما قلا اے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن نازل کرتے ہیں کیا کہتے ہیں والضحیٰ واللیل اذا سجا دو آیات میں قسم کھائی اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اور پھر کیا کہا ما ودعک ربک وما قلا اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے آپ کو اللہ نے کہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے آپ کو نہیں چھوڑا آپ سے رخصت ہم نہیں ہوئے آپ کو رخصت نہیں کیا نہ آپ کے رب آپ سے ناراض ہیں پھر اللہ نے کہا الم ججد کا یتیمن فآوا ولا سوف یوتی کا یہ جو پوری 4 آیتیں آپ دیکھیں گے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے 4 نعمتوں کا ذکر سورہ زہا میں کیا ہے کہ اللہ نے آپ کو نعمتوں سے نوازا اور پچھلے ہفتے جیسا کہ ہم نے پڑھا ہم نے سنا ہے کہ اللہ نے جو نعمتوں سے اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو نوازا ہے اس میں ایک نعمت کا ذکر جو سورہ زہا کی تفسیر ابن کثیر میں آتا ہے وہ یہ ہے کہ جب اللہ نے کہا ولا یوتی کا اللہ نے عطا کیا ہے آپ کو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے جنت میں 1,000,000 محل تیار کیے ہیں 1,000,000 میرا مطلب 1,000,000 کتنے ہوتے ہیں 1,000,000 محل اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے تو ان نعمتوں کا ذکر اللہ نے کیا الم یجد کا یتیمن فآوا کہ آپ نے ہم کو نہیں پایا کہ جب آپ نے اپنے آپ کو یتیم پایا تھا تو یہ باتوں کا ذکر جب اللہ نے سورہ زہا میں کیا آپ دیکھیے سورہ نشرہ بھی ویسا ہی سورہ ہے جہاں پر اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر جو نعمتیں نازل کی اس کا اللہ نے ذکر کیا ہے اب اس سے ہم کو کیا سیکھ ملتی ہے آج انشاءاللہ ہم اس کا جائزہ لیں گے اللہ نے کہا ایک سوال کے انداز سے سورہ شروع ہو رہا ہے سورہ نشرہ
اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الم نشرح لك صدرک ووضعنا عنک وزرک الذی انقض ظہرک. تین آیتیں ہیں اور اللہ سبحانہ وتعالی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو تین نعمتیں اللہ نے عطا کی ہے پھر اللہ نے اس کا ذکر کیا ہے. کیا کہا اللہ نے؟ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہم نے آپ کے لیے آپ کے سینے کو نہیں کھول دیا اور آپ پر سے آپ کا بوجھ نہیں ہٹا دیا جو بوجھ آپ کی کمر توڑ رہا تھا؟ تین آیتیں ہیں, دیکھیے اس کا مفہوم تقریباً ہم سب کو معلوم ہے لیکن کبھی غور نہیں کیا. تو ان تین آیتوں میں آپ دیکھیں گے, اس تین آیتوں کی تفسیر آپ پڑھیں گے تو سمجھ میں آئے گا سینہ کھولنے سے مراد کیا ہے. ہم جب بچپن میں, یعنی ہم اپنے بچپن میں جب پڑھتے تھے یہ سورے کو, دو اوپننگ, کھول دینا, نشرح, کسی چیز کا کھلنا, یہ پڑھا, ٹھیک ہے ایک سورہ ہے ہم نے اس کو پڑھ لیا, ٹھیک ہے پڑھ لیا, لیکن سوچیے اس سے مراد کیا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جب یہ آیات نازل ہوئی اور اس آیت کی تفسیر میں آتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سینے کو کھولنے سے مراد کیا ہے, اللہ کے اس آیات میں تفسیر ابن کثیر میں آتا ہے ایک اور آیت سورہ انعام سورہ نمبر 6 آیت نمبر 125 جس میں آپ کو ایک پہلا پہلو راحت دل کا مل جائے گا. وہ کیا ہے؟ اللہ سبحانہ وتعالی سورہ انعام کی آیت نمبر 125 میں کہتے ہیں, بہت غور سے سنیے, یہ نعمت ہم سب کے لیے کھلی ہے. اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا اللہ جس کو ہدایت دینا چاہتے ہیں. کیا ہم ہدایت چاہتے ہیں اللہ کی طرف سے؟ اسی لیے ماشاءاللہ یہاں جمع ہوئے ہیں. اللہ سبحانہ وتعالی کہتے ہیں جب اللہ کسی کو ہدایت دینا چاہتے ہیں اس کے سینے کو اسلام کے لیے کھول دیتے ہیں, اور اللہ جس کو ہدایت نہیں دینا چاہتے, جس کو گمراہ کر دینا چاہتے ہیں, اللہ اس کے سینے کو ایسا تنگ کر دیتے ہیں گویا کہ وہ آسمان چڑھ رہا ہو. کیسی مثال دی دیکھیے اللہ نے, کیا ہم آسمان چڑھ سکتے ہیں؟ تو اتنا مشکل ہو جائے گا اس شخص کے لیے ہدایت پانا جب اللہ اس کو ہدایت نہیں دینا چاہتے. تو سینے کو کھولنے سے مراد کیا ہے میری بہنوں؟ ہمارے جسم میں جو یہ جو سینے میں ہمارا دل ہے یہ اس قدر اہم ہے ہمارے لیے, جیسے کہ ہم نے گزشتہ درس قرآن میں ہم نے سنا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سنی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جسم کا ایک گوشت کا ٹکڑا ایسا ہے اگر وہ اچھا تو جسم اچھا, وہ برا تو جسم برا. تو ہم جو اکثر کہتے ہیں کہ دل کی مت سنو, دماغ کی سنائے, دماغ سے کام لو, دماغ چلتا ہے دل کی وجہ سے, دل ریموٹ کنٹرول سے دماغ کو کنٹرول کر رہا ہے آپ کے, تو دل کے فیصلے جو ہوتے ہیں جو ہم اکثر غلط لے لیتے ہیں, اللہ نے یہ قرآن نازل کی بتانے کے لیے کہ اس دل کو اللہ کے لیے راضی کر لو, اس دل کو کھول دو اسلام کے لیے, تب تمہاری کامیابی ہے. کا مطلب کیا ہوا؟ الم نشرح لك صدرك, اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہم نے آپ کا سینہ آپ کے لیے نہیں کھول دیا ہے؟ یعنی جو قرآن نازل ہو رہی ہے, جو اللہ کے احکامات آپ پر آ رہے ہیں, یہ آپ کے لیے آسان کر دیے جائیں گے, اس کو لوگوں میں بتانا آسان کر دیا جائے گا, اس پر عمل کرنا آسان ہو جائے گا. یہ ایک اس کا معنی ہے, اس کا مفہوم ہے. ایک ہے کہ آپ کو ہدایت اللہ کی طرف سے مل رہی ہے, اور دوسری آیت میں اللہ نے کیا کہا؟ ووزان ان کا وزرک, کیا ہم نے آپ پر سے آپ کا بوجھ نہیں ہٹا دیا. اس آیت کی دوسری آیت جو سورہ نشرہ کی, اس کی تفسیر میں ایک اور آیت تفسیر ابن کثیر میں آئی ہے سورہ فتح کی آیت نمبر 2 جہاں پر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا, آیت نمبر 1 تو ہم سب جانتے ہیں اللہ نے فتح کے بارے میں بتایا, وکٹری کے بارے میں بتایا جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ماشاءاللہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ملی ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جب پہلی آیت میں کہا کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم آپ کو بہت بڑی فتح دے رہے ہیں, آیت نمبر 2 میں اللہ نے کہا تاکہ اللہ آپ کے پچھلے اور اگلے گناہوں کو معاف کر دے, اللہ آپ پر نعمتوں کی بارش کر دے. تو یہ آیت کی تفسیر میں آیا ہے. تیسری آیت میں جو بوجھ سے آپ کی کمر ٹوٹ رہی تھی, یعنی دیکھیے آپ تین آیتوں پر غور کیجئے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے براہ راست اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے آ رہی ہے, لیکن سوچئے اللہ تو ہم سب کے ہیں, بے شک جس کے اوپر جتنی زیادہ مصیبت ہے اللہ اس کو اتنا بڑا انعام دیں گے. تو آج جو ہم کو چھوٹی موٹی مصیبتیں آتی ہیں اگر آپ اپنے سینے کو اسلام کے لیے کھولنا چاہتے ہیں تو خوب اللہ سے گڑ گڑا کر ہدایت کے لیے دعا کیجئے, ہدایت لیجئے اللہ کی طرف سے, تب آپ کے لیے بھی مصیبتیں آسان ہو جائیں گی. چوتھی آیت میں دیکھیے, تین آیتوں میں اللہ نے تو نعمتیں بتا دی. کیا کہا؟ الم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي انقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہم نے آپ کا ذکر بلند نہیں کر دیا؟ اللہ اکبر. میری بہنوں سوچئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ہم, کیا ہم نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا ہے؟ ہمارے ماں باپ نے دیکھا ہے؟ ہم میں سے کسی نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں دیکھا, لیکن جب نام آتا ہے ایک دلی محبت ایسی ہوتی ہے, ایک ایسی محبت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ہے جو محبت ہمارے ماں باپ اولاد کسی چیز سے دنیا میں نہیں ہے. اللہ کے بعد کسی سے محبت ہے تو وہ صرف اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے. اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ اتنا بڑا اعلان اس قرآن میں کرتے ہیں, ورفعنا عنک وزرک, اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے آپ کے لیے آپ کے ذکر کو بلند کر دیا. اسلام میں داخل ہونے ہم کیا پڑھتے ہیں؟ تفسیر ابن کثیر میں آتا ہے کیسا ذکر بلند کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا, اللہ کے نام کے ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام ہم لیتے ہیں. بے شک اللہ کے اتنی, اللہ تو سب سے عظیم ذات مبارک ہے,
अल्लाह ने अपने नाम के साथ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम कलीमे शहादा में क्या पढ़ते हैं हम कलीमा, अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। अल्लाह ने जिक्र बुलंद कर दिया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। अल्लाह ने सूरह अनकबूत में क्या कहा, इन्नस सलात तन्हा अनिल फहशाई वल मुनकर, बेशक नमाज तुमको बुराइयों से फहश काम से रोकती है। वला जिक्रुल्लाह अकबर, सबसे आला जिक्र अल्लाह ने नमाज का कहा है, सलाह का कहा है। वो सलाह में हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए दुरूद भेजते हैं। क्या पढ़ते हैं दुरूद, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद। ये जो पूरा हम दुरूद पढ़ रहे हैं, क्यों पढ़ रहे हैं, अल्लाह ने सूरह अहज़ाब के आयत जो हम सबको मालूम है, इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी। क्या कहा अल्लाह ने, अल्लाह खुद अल्लाह और अल्लाह के पूरे मलाइका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सलात भेजते हैं। इसका माना क्या हुआ, अल्लाह सलात भेजने से मुराद क्या है? चंद ऐसे हमारे लोग होते हैं जो कह देते हैं कि अल्लाह दुरूद भेजते हैं, नऊज बिल्ला। दुरूद अल्लाह कैसे भेजेंगे, अल्लाहुम्मा अल्लाह तो नहीं कहेंगे, नऊज बिल्ला, ये बात गलत है। तो देखिए चंद अरबी अल्फाज जो हमको मालूम होने चाहिए, कम अज कम ये जो बुनियादी अरबी अल्फाज है अहम वाले, ये अगर हमको मालूम हो जाए तो हम इंशाल्लाह सही इस्लाम को समझ सकते हैं। सलात अरबी में कहते हैं, नमाज पढ़ने को तो कहते ही हैं, दुरूद पढ़ने को भी कहते हैं, साथ में अल्लाह के करम को, अल्लाह जो नेमतें अता करते हैं, अल्लाह का जो करम होता है, बरकतें जो अल्लाह नाजिल करते हैं, उसको भी सलात कहा गया अरबी में। तो जब अल्लाह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सलात भेजते हैं, इससे मुराद अल्लाह बरकतें भेजते हैं। मलाइका जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सलात भेजते हैं तो मलाइका अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए दुआएं करते हैं मगफिरत की, इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमु तस्लीमा। तुम भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए सलात और सलाम भेजो। हमारी नमाज मुकम्मल नहीं होती मेरी बहनों जब तक हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर दुरूद ना भेजें। दुरूद कितनी बड़ी फजीलत है, इसके ऊपर हम एक मुकम्मल दर्स ले सकते हैं। देखिए वरफान आला का जिक्र रख, आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र करती हैं, अल्लाह आपके दर्जात बुलंद करते हैं, आपको सवाब से नवाजते हैं। इसके अलावा देख लीजिए, पहला हो गया कलीमे शहादा जिसमें हम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लेते हैं, फिर हो गया नमाज, अज़ान जो हम सुनते हैं। हर गली में, हर कॉलोनी में, हर दुनिया के हर कोने में जहां कहीं अज़ान होती है क्या कहा जाता है, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। अब गौर कीजिए, हम यहाँ हिंदुस्तान में, हमारे यहाँ शहर हैदराबाद में यहाँ बैठे हैं, अब नमाज का जब वक्त होगा अज़ान हो जाएगी, उसके दूसरे पल दुनिया के किसी दूसरे कोने में अज़ान होगी, उसके तीसरे पल दुनिया के तीसरे कोने में अज़ान होगी। तो कैसे, आप देखिए अल्लाह ने नाम को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए का बुलंद किया है कि हर पल की दुनिया की किसी ना किसी कोने में आजादी जा रही है, और वरफान आला का जिक्र रख, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम बुलंद हो रहा है। चार आयतें हो गई। अब आगे देखिए, जहां पर हमको राहत दिल का तसव्वुर समझ में आएगा, और अगर वाकई हम इस सूरह पर तदब्बुर करेंगे, अमल करने की पूरी कोशिश करेंगे, वाकई दिलों को राहत मिलेगी, वो ये है, अल्लाह ने कहा फइन्ना मअल उसरी युसरा। इसके बाद फिर अल्लाह ने कहा, फिर कहा इन्ना माल उसरी युसरा। क्या मतलब हुआ, मतलब भी हम सबको मालूम है, बेशक हर मुश्किल के साथ आसानी है, और हर मुश्किल के साथ आसानी है। ये जो डिप्रेशन आज हमको होता है, आज हम बड़े परेशान हो जाते हैं, चाहे मुसीबत छोटी हो या मुसीबत बहुत बड़ी हो, हर लिहाज से एक इंसानी फितरत है, हम परेशान जल्दी हो जाते हैं। तो सोचिए इन दो आयतों पर गौर कीजिए, कैसे अल्लाह सुभान व तआला की तरफ से राहत दिलों को पहुंचती है, हर मुश्किल के साथ आसानी है। और अब बहुत अहम चीज इस सूरे में गौर कीजिए, जहां पर आपको असल राहत दिल समझ में आएगा वो ये है, अल्लाह ने ये नहीं कहा कि हर मुश्किल के बाद आसानी है, बादा लफ्ज नहीं है यहां पे, इन्ना माल उसरी युसरा, हर मुश्किल के साथ आसानी है। देखिए अल्लाह ने कुरान में बेशुमार मुकामात पर जैसा मां ये लफ्ज इस्तेमाल किया है, इन्ना अल्लाह मा साबिरीन, बेशक अल्लाह सबर करने वालों के साथ हैं। तो अल्लाह ने क्या कहा, हर मुश्किल के साथ ही आसानी है। हम बेसब्रे हो जाते हैं, हम समझते हैं कि आसानी बहुत देर के बाद आएगी, या आएगी भी तो हमको सुकून नहीं होगा। क्यों, ये अकीदा कुरान का नहीं है, ये अकीदा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नहीं है, ये अकीदा सहाबा सहाबियात का नहीं है। बहुत जल्दी परेशान हो जाते हैं मेरी बहनों। आप गौर कीजिए, राहत दिल का जो तसव्वुर इस्लाम में है, जैसे कि अल्लाह ने इन आयत में बड़े साफ सीधे अंदाज में कह दिया कि मुश्किल के साथ आसानी है, अल्लाह सुबहान तआला ने सूरह बकरा में थोड़ी वजाहत के साथ अल्लाह ने हमको बता दिया कि कैसी मुश्किलात इंसानों पर आती हैं। अब अपना अपना मुहासबा कीजिए, आपने वो मशहूर आयत तो सुनी होगी अल्लाह सुबहान तआला ने जो सूरह बकरा में हमको कहा कि इंसान पर जब मुसीबत आती है तो क्या कहते हैं, किसी का इंतकाल हो जाए, कोई बड़ी मुसीबत आ जाए तो क्या कहते हैं, इन्ना लिल्लाही व इन्ना इलैही राजिऊन। हम सबको ये आयत मालूम है, किसी का इंतकाल हो जाए या कोई बड़ी मुसीबत आ जाए हम यही पढ़ते हैं। लेकिन आप सोचिए, ये जो सूरह बकरा सूरह नंबर 2 आयत नंबर 156 वाली जो आयत है, जहां पर अल्लाह ने कहा कि जब मुसीबत आती है इंसान पर और वो कह देता है इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, इस आयत से पहले की जो आयत है आयत नंबर 155, 155,
अल्लाह सुभान व तआला ने खुला ऐलान इस कुरान में कर दिया। ऐसा नहीं कि हम आमतौर पर देखिए बच्चे को धोखा नहीं देना चाहते लेकिन दे देते हैं, कह देते हैं, कुछ झूठ कह देते हैं छोटे छोटे बच्चों को, ठीक है मैं आऊंगी नहीं आऊंगी, कोई अंदाज से हम कहीं ना कहीं बच्चों से झूठ कह देते हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान में पहले ही हमको बता दिया वलनबलुवन्नकुम मिन शैइन बिशैइम मिनल खौफ वल जुइ वनक्सिम मिनल अमवाली वल अनफुसिहिम वस्समरात। बुनियादी पांच चीजों का अल्लाह ने जिक्र किया और कहा मैं तुमको बेशक आजमाऊंगा। मुश्किल आएगी कैसे? बिशई मिनल खौफ, डर से। कितना डरे हुए आज हम, कहीं कुछ होता है हम परेशान हो जाते हैं, डर से अल्लाह आपको आजमाएंगे। वल जोई, और भूख से आजमाएंगे, पावर्टी हंगर ये जो भूख है इससे आपको आजमाएंगे। व नक्स मिनल अमवाली, माल में नुकसान से आजमाएंगे, खुद में कुछ नुकसान हो जाएगा तब अल्लाह आपको आजमाएंगे। वह समरात, और ये जो फल आप खाते हैं, जो फल आपने इतनी मेहनत से उगाए हैं, इसमें अल्लाह सुभान तआला को नुकसान करके आपको आजमाएंगे। आयत खत्म नहीं होती, अल्लाह ने राहत दिल बता दिया, राहत दिल पहुंचाने के लिए कहा वबशिर साबिरीन, और जो सबर करते हैं अल्लाह सुभान तआला उनको खुशखबरी देते हैं। अल्लज़ीन असाबत हुम मुसीबा, और जब ये कोई मुसीबत में मुलव्वस हो जाते हैं कहते हैं कौला इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अब आयत नंबर 156 हम अक्सर पढ़कर देख लेते हैं, ठीक है अल्लाह ने कहा इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, इसका बदला क्या है आप जानते हैं? आयत नंबर 157 में अल्लाह ने तीन अजीम खुशखबरियां दी। थोड़ा सबर इस दुनिया में कर लो, जो छोटे छोटे बड़े बड़े नुकसान दुनिया में होते हैं इस पर सबर कर लो, अल्लाह सुभान व तआला का रहम यह होगा, अल्लाह सुभान व तआला की तरफ से तीन बड़े इनाम मिलेंगे। वो क्या है? बुनियादी तीन इनामात अल्लाह ने बताए हैं। अल्लाह अपना करम नाजिल करेंगे, अपनी रहमत नाजिल करेंगे, और अल्लाह सुभान व तआला हिदायत अता करेंगे। अल्लाह अकबर, सोचिए मेरी बहनों, जिस हिदायत के लिए आज हम यहां जमा हुए, जो टूटी फूटी हम थोड़ी मेहनत कर लेते हैं दीन सीखने के लिए, कई कोताहियां हो जाती है, कई गुनाह हो जाते हैं, कई लापरवाहियां हो जाती हैं, दुनिया को अहमियत दे देते हैं, दीन को अहमियत नहीं देते, फिर भी कहीं ना कहीं हम कोशिश करके जमा होने की कोशिश करते हैं दीन के लिए। अल्लाह ने कहा अल्लाह हिदायत दे देंगे। अहले इल्म ने बताया, जो हमारे उलमा होते हैं, जो इल्म वाले लोग होते हैं हमारे मुसलमानों में जो अहले इल्म होते हैं, उन्होंने हमको बताया कि इंसान पर जब कोई मुसीबत आती है, वो कामयाब होना चाहता है, उससे निकल जाना चाहता है, तो बुनियादी शरायत पर अगर वो अमल कर लेगा कुरान और हदीस की रोशनी में, तो वो इंशाल्लाह कामयाब हो जाएगा। सबसे पहली चीज अहले इल्म ने बताया कि जब इंसान पर कोई मुसीबत आती है, तो फौरी एक मोमिन की तरह ये यकीन रखें हमारा ईमान तकदीर पर है कि नहीं। एक मुसीबत आ गई, एक बहुत बड़ा तूफान आपकी जिंदगी में आ गया, बहुत बड़ी मुसीबत आ गई, मोमिन का काम यह है कि सबसे पहले यह सोचे कि यह मेरी तकदीर में था, यह हो चुका, उसके ऊपर आप गम नहीं करेंगे, उसके ऊपर आप कोई शोर नहीं करेंगे, उसके ऊपर बस आप पुकारा नहीं करेंगे, उसके ऊपर आप गमगीन होकर अपनी जिंदगी आगे मतलब बस अब जिंदगी चल रही है चला लेंगे, ऐसा बिल्कुल नहीं करेंगे। तो सबसे पहली चीज क्या बताई अहले इल्म ने? तकदीर पर यकीन रखना। दूसरा बताया कि अब सबर और तहमुल से काम लेना, जैसे कोई मुसीबत आ गई अब उस पर आपको सबर करना है। सबर का मतलब क्या हुआ? देखिए मिसाल के तौर पर बड़ा आम देखने को हमको मिलता है, अगर किसी मुसलमान के घर आमतौर पर बीवी के सामने शौहर का इंतकाल हो गया, शौहर के सामने बीवी का इंतकाल हो गया, माँ बाप के सामने औलाद का इंतकाल होता है, औलाद के सामने माँ बाप का इंतकाल होता है। देखिए हम सबको मरना है कि नहीं? इन्ना लिल्लाह ही क्यों पढ़ रहे हैं हम? क्योंकि हमको मालूम है अल्लाह ने एक चीज दी, अल्लाह अपनी चीज वापस ले लिया, हमारी वो चीज है ही नहीं। लेकिन फिर भी देखिए, अगर एक मुसलमान को आपको आजमाना है, अपने आप को आजमाना है, दो चीजों में हम आजमाएंगे समझ जाएंगे हम कितने पानी में हैं। एक, बहुत गम के मौके पर, बहुत खुशी के मौके पर, यानी जो आपे से बाहर होने का जो हमारा एटीट्यूड होता है, खुशी का मौका, शादी का मौका, हिजाब नहीं कुछ नहीं, बस खूब रस्में करेंगे, रिवाज करेंगे, गैर मुसलमानों के गैर महरम का आना जाना होगा, बस क्यों, एक ही बार तो शादी होती है, तो हमको खूब, मेरे बच्चे एकलौता बेटा है मेरा, मुझे बहुत जबरदस्त शादी करना है, यानी खुशी के मौके पर अल्लाह रसूल की तालीमात को भूल जाते हैं। दूसरा है गम के मौके पर, बीवी के सामने शौहर का इंतकाल हो जाए, मैयत घर में है, तमाम रिश्तेदार दोस्त अहबाब जमा हो गए, बीवी का कहना क्या होगा? चंद हमारी मुसलमान बने, ऐ अल्लाह सुभान तआला यही चीनों ही मिले थे लेके जाने के लिए, नऊज़ बिल्लाह, ऐ अल्लाह ऐसा क्यों करे आप, ऐसे कहने वाले लोग मौजूद है, ऐ अल्लाह मेरा क्या होगा अब, शौहर चले गया मेरी जिंदगी कैसे बसर होगी, मेरा खाने पीने का खर्चा कौन देखेगा, मेरे बच्चों की परवरिश कौन करेगा, ये सवाल आता कैसा है हमको? क्यों? सबर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरह सहाबा सहाबियात की हमने सीरत, इसीलिए हम सीरत से दूर है, इसीलिए हमारे अंदर ये गंदगी आ चुकी है। तो पहला क्या कहा अहले इल्म ने? जब कोई मुश्किल आ जाए तो पहले तकदीर पर यकीन रखो, दूसरा सबर करो, तीसरा एहतसाम करो। एहतसाम किसको कहते हैं?
जहां जब कोई मुसीबत आप पर आती है, और वाकई आप आजमा कर देखिए, जब आपको ये यकीन हो जाता है कि आप हक पर हैं, कोई एक मुसीबत आ गई, इसका अजर अल्लाह सुभान ताला मुझे देंगे, वो यकीन है कि ठीक है मेरे खाते में नेकियां लिखी जा रही हैं, मैंने ये मुसीबत पार कर ली, अल्लाह मुझे इसका अजर दे देंगे। देखिए बड़ा ही एक रुसूमी एतबार से, हम एक कस्टमरी एतबार से, एक मैकेनिकल कहने को कह देते हैं अल्लाह अजर देंगे, अल्लाह अजर देंगे, यकीन कितना है। अगर आपको कोई कहे, आपको कोई बैंक वाले कहें जहां पर आपका अकाउंट खुला हुआ है, कि जैसा ही आप ठोकर खा के गिरेंगे आपके अकाउंट में 10 लाख रुपए जमा कर दिए जाएंगे, ऐसे बैंक में तो पूरे हम अकाउंट खुला लेंगे ठोकर लगने पर 10 लाख अकाउंट में। लेकिन सोचिए इससे करोड़ों गुना बढ़कर, हदीस शरीफ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन लीजिए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मोमिन को कोई तकलीफ जब पहुंचती है, कोई मुसीबत आती है, हत्ता ये कि अगर उसको कुछ काटा भी चुपता है, अल्लाह उसके गुनाहों को उसके लिए माफ कर देते हैं। वो 10 लाख हमारे हमको प्यारे है, गुनाहों से माफी हमको प्यारी नहीं है मेरी बहनों। तो क्या कहा अहले इल्म ने, पहला तकदीर पर ईमान, कोई मुसीबत आने पर, दूसरा सबर और तहम्मुल से काम लेना, तीसरा एहतेसाम, यकीन के इसका अल्लाह मुझे अजर देंगे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस सुन लीजिए, एक मुसलमान होगा कयामत के दिन जब अल्लाह सुभान ताला उसको उसकी नेकियां बता देंगे, ये तुम्हारी सलात है, ये तुम्हारी जकात है, ये तुम्हारे रोजे हैं, ये तुम्हारा कुरान का पढ़ना है, अमल करना है, तमाम नेकियां बता दी जाएंगी, बंदा बड़ा खुश हो जाएगा कि हाँ ये पूरी मेरी नेकियां हैं। बंदा वो तमाम नेकियों के बाजू एक बहुत बड़ा नेकियों का ढेर देखेगा, एक बहुत बड़ा पहाड़ नेकियों का देखेगा, और अल्लाह से पूछेगा ऐ अल्लाह सुभान ताला इतनी बड़ी नेकियां तो मैंने नहीं की जिंदगी में, तो ये नेकियां कहां से आ गई। अल्लाह के सुभान ताला फरमाएंगे कि दुनिया में तुमने जो अजर की उम्मीद मुझसे रखी थी, जब कोई तुम पर मुसीबत आ गई, वो मुसीबत का अजर तुमको आखिरत में मिल रहा है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं जब अल्लाह सुभान ताला बंदे को ये कौल पेश करेंगे कि ये तुम्हारे उस मुसीबत पर सब्र करने का अजर दे रहे हैं, दूसरे लोग जो मैदान महशर में ठहरे रहेंगे वो कहेंगे काश अल्लाह दुनिया में वैसी मुसीबत हम पर भी डाल देते। तो तीसरा एहतसाम है, अजर की उम्मीद की कोई मुसीबत आ जाए अल्लाह अजर देने वाले। चौथा तवक्कल, मुसीबत में डाला किसने, निकालेंगे कौन, अच्छाई हो रही है तो वो कैसे हो गई, बुराई हो रही है तो कैसे हो गई, यकीन के अल्लाह पर तवक्कल, मुसीबत आई जाएगी भी सिर्फ अल्लाह की वजह से। क्या कहा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, जो तुम पर चीज आ गई वो तुमसे दूर नहीं हो सकती, कुछ मुसीबत आ गई, कोई अच्छाई आ गई, कोई बुराई आ गई, वो तुमसे दूर नहीं हो सकती, वो तुम उससे बच नहीं सकते, और जिस चीज से तुम बच गए वो तुम पर दोबारा नहीं आ सकती। तो अल्लाह पर ऐसा तवक्कल रखना है कि अल्लाह ही निकालेंगे हमको इस मुसीबत से। और पांचवा और सबसे अहम जो काम हमको करना है कोई मुसीबत आने पर, वो है सबसे बड़ा इलाज तमाम मुसीबत का, अल्लाह से दुआएं। जो अक्सर हम में से, अल्लाह हमारी हिफाजत करे, हमारे ईमान की हिफाजत करे, हम अल्लाह से दुआएं वैसी नहीं मांगते, इतने बेसब्रे हैं हम, जब कोई मुसीबत आती है हम दुआएं करते हैं, यहां तक कह देते हैं अल्लाह के पास देर है अंधेर नहीं, नऊज़ बिल्ला, कुफ्रिया जुमला है मेरी बहनों। कई हमारी बहनें ऐसा कह देती हैं, अक्सर हमारी ऐसी बहनें कह देती हैं कि अल्लाह के पास देर है अंधेर नहीं, अल्लाह कबूल कर लेंगे तुम्हारी दुआ। हम बेसब्रे हैं, अल्लाह के पास ना देर है ना अंधेर है, अल्लाह के पास हर चीज वक्त पर होती है, हम बड़े बेसब्रे हो जाते हैं। तो दुआएं कैसी करें, कोई मुसीबत से निकलना हो, सीरत हमारे लिए मिसाल है, सहाबा सहाबियात हमारे लिए मिसाल है। एक वाकया आपको सुनाना चाहती हूँ, एक हमारे सहाबी, सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद में बैठे हुए हैं, बड़े गमगीन, बहुत परेशान। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबी के पास जाते हैं, नमाज का भी वक्त नहीं है, सलाह का भी वक्त नहीं है, गैर मामूली तौर पर मस्जिद में बैठे हैं अकेले। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जाकर दरियाफ्त करते हैं, ऐ मेरे सहाबी क्या हो गया, इतना क्यों परेशान लग रहे हो। सहाबी ने कहा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझ पर परेशानियों का बहुत बड़ा बोझ है, कर्जे चुकाना है, ये परेशानी है, फुला परेशानी है। सहाबी ने परेशानियां बता दी। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दुआ सिखाई और कहा तुम ये दुआ सुबह 3 बार और शाम में 3 बार पढ़ लो, अल्लाह तुम्हारी मुसीबत बहुत जल्द हटा देगा। ये दुआ का जिक्र आपको सुनन अनसाई में मिल जाएगा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ सिखाई और इसी दुआ के बारे में अनस बिन मालिक रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब दुआएं करते तो ये दुआ को बिल्कुल नहीं छोड़ते। वो क्या दुआ है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ सिखाई, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल हम्मी वल हज़नी वल कसली वल बुखली वल जुबनी वज़लाई दैनी वग़लबतिर रिजाल। क्या है ये 7 चीजें जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाई, इंशाल्लाह हम भी इसको याद कर लेते हैं और सुबह और शाम इसको पढ़ेंगे, 3 बार पढ़ेंगे, जितना हो सके पढ़ेंगे इंशाल्लाह। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ सिखाई, अल्लाहुम्मा इन्नी औज़ु बिका, ऐ अल्लाह सुभान तआला मैं पनाह मांगती हूँ आपसे, मिनल हम्मी परेशानियों से आपकी पनाह मांगती हूँ, वल हज़नी गम से आपकी पनाह मांगती हूँ, वल कसली जो काहली है अल्लाह उससे मैं आपसे पनाह मांगती हूँ, वल बुखली बखील होने से मैं आपसे पनाह मांगती हूँ, वल जुबनी बुजदिल होने से अल्लाह मैं आपकी पनाह मांगती हूँ।
फिर अल्लाह ने कहा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा वज़ला इद्दैनी, अल्लाह जो खर्जे मुझ पर हैं इसको आप मुझसे दूर कर दीजिए, खर्जे मेरे फेर दीजिए। वग़लबतिर रिजाल, और ए अल्लाह सुभान ताला दूसरे इंसानों का गलबा मुझ पर ना हो, कोई मुझ पर हावी ना हो, कोई मुझे ओवर पावर ना करे। सात चीजें हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ सिखाई। चंद दिनों के बाद सहाबी आकर कहते हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह सुभान ताला ने परेशानियां मुझसे दूर कर दी, खर्जे मेरे पूरे हो गए, तमाम मेरी परेशानियों को अल्लाह ने दूर कर दिया। आप सोचिए आज हमारी दुआओं में वो खुलूस वो खुशू नहीं है, और हम अल्लाह से देखिए यकीन से दुआ नहीं करते, अल्लाह देंगे ठीक है, अल्लाह दिला दीजिए, अभी तक नहीं मिला, अल्लाह दिला दीजिए, ये आज का हमारा अंदाज दुआओं का। वो जो यकीन से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआएं करते, सहाबा सहाबियां दुआएं करते, वैसे अंदाज से हमको दुआएं करना है। क्या दुआ सिखाई अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, अल्लाहुम्मा ला सहला इल्ला मा जअलतहु सहला, ए अल्लाह सुभान ताला कोई चीज आसान नहीं सिवाय इसके कि आप उसको आसान करते। अल्लाहुम्मा ला सहला इल्ला मा जअलतहु सहला वतजअलु सअबा इन शिता सहला, और हर मुश्किल चीज को सिर्फ आप ही आसान कर सकते हैं। तो अपने आप पर हमको यकीन नहीं रखना है, माँ बाप पर, दोस्त अहबाब पर, शौहर पर, रिश्तेदारों पर, ये ईमान ये तवक्कल सिर्फ अल्लाह के लिए है कि ये फुला मुझे मेरी मुसीबत से निकाल सकते हैं, नहीं, निकालने वाले सिर्फ अल्लाह है, आसानियां पैदा करने वाले सिर्फ अल्लाह है, राहत दिल को पहुंचाने वाले सिर्फ अल्लाह है। तो अल्लाह सुभान ताला ने आप देखिए जैसे सूरह बकरा में कहा, जैसे इन आयात में सूरह जो नशरा की अल्लाह ने क्या कहा, फइन्ना मअल उसरी युसरा, इन्ना मअल उसरी युसरा, मुसीबत से आपसे ऐसे आपको निकलना है। फिर अल्लाह सुभान ताला ने क्या कहा, फइजा फरगता फनसब व इला रब्बिका फरगब, और जब तुम इनसे फारिग हो जाओ, फारिग कहते हैं ना, फारिग हो जाए हम किसी काम से, तो पहले इस काम से फारिग हो जाती हूँ फिर ये काम कर लूंगी, फइजा फरगता फनसब, और जब तुम पर ये जो मुसीबतें आ रही हैं, जो आजमाइशें आ रही हैं, इससे जब तुम फारिग हो जाओ तो लग जाओ अल्लाह की इबादत में मेहनत करने की, व इला रब्बिका फरगब, और अपनी रब की तरफ मुतवज्जो हो जाओ। ये आखिरी जो दो आयतें हैं सूरह नशरा की, इसका हमें से अक्सर हो सकता है इसका गलत माना ये ना निकाल लें कि पहले मसरूफियात को मुकम्मल करेंगे उसके बाद अल्लाह के जिक्र में लग जाएंगे। हमारी मसरूफियात हो रही है आज, आज अगर हम कुरान के लिए बैठते हैं, आपको कोई महफिल में बुलाया जाता है, आप खुद अगर अपने घर में कुछ लोगों को कुरान बताना चाहती हैं, अपने घर वालों को बताना चाहती हैं, आप अपनी वालिदा के पास जाकर कुरान बताना चाहती हैं, वालिदैन घर को आ रहे हैं, हर हिसाब से कोई महफिल में आप जाना चाहती हैं, आप महफिल के लिए लोगों को बुलाते हैं। आज हमारे पास एक बड़ी कॉमन चीज ये है कि हमारे पास टाइम नहीं है, हम बहुत बिजी हैं। तो अल्लाह ने क्या कहा, फइजा फरगता फनसब, पहले जिम्मेदारियों को पूरा कर लो, पूरी दावतों को पूरी कर लो, सुबह शाम जो आपका रूटीन है, बच्चों को स्कूल भी जाना, खुद स्कूल जाना, खुद कॉलेज जाना, खुद जॉब करना, खुद नौकरी करना, खुद जो अलग अलग अल्लाह की तरफ से जो निजाम अल्लाह ने एक दुनिया में सेट किया है इसको पहले मुकम्मल कर लेंगे फिर दीन की तरफ आएंगे, ऐसा इन आयात में बिल्कुल नहीं। इन आयात की तफसीर में कसीर में जब आप तफसीर पढ़ते हैं, दो अहादीस अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आई हैं जिससे समझ में आएगा कि जब दुनियावी चीजों से फारिग हो जाओ अल्लाह की इबादत में कैसे लगे। दो अहादीस है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कोई नमाज नहीं उस वक्त, कोई सलाह नहीं उस वक्त जब खाना ला लिया जाए, खाना निकाल दिया जाए, यानी जो हम डिनर करते हैं, लंच करते हैं, जब हम खाने को बैठते हैं, जब खाना निकाल दिया जाए तो उस वक्त कोई नमाज नहीं, और जब इंसान को जरूरत महसूस होती है तहारत बनाने की, जब वो गलाजत से पाक होना चाहता है, तहारत बनाना चाहता है, उस वक्त भी सलाह नहीं पढ़ सकते। का मतलब दूसरी हदीस सुना देती हूं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अगर अज़ा हो चुकी है, नमाज का वक्त शुरू हो चुका है और खाना लग चुका है खाने के लिए, पहले खाना खाओ इसके बाद नमाज को जाओ। फइज़ा फरगता फनसब व इला रब्बिका फरगब, यानी जरूरियात की जो हमारी जिंदगी में चीजें हैं वो जैसे ही मुकम्मल हो जाए आपको अल्लाह की इबादत में लगना है। और जरूरियात मसरूफियात से मुराद देखिए डायरेक्ट अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस हम पढ़ रहे हैं, इससे मुराद कोई दावत है, कुछ घर का जरूरी काम है, जो जरूरी नहीं होता गैर जरूरी होता है, हमने इसको जरूरी हमारे लिए बना लिया है, ये बहाने देकर हम दीन की तालीम से दूर नहीं हो सकते। तो मेरी बहनों, इस मुकम्मल सूरे में 8 आयात है, इसके ऊपर हम 80 मिनट बात कर सकते हैं, 80 घंटे बात कर सकते हैं, लेकिन बिलाखिर आखिरी में हम यही बात को एक थम रूल के जैसा, जैसा हम कहते हैं बॉटम लाइन की तरह लेना चाहते हैं, इसका निचोड़ हम यही समझेंगे कि राहत दिल आपको अगर हासिल करना है उसका एक ही तरीका है, अल्लाह की इस किताब से आप जुड़ जाएं। देखिए एक छुरा है, थोड़ा हमने इस पर गौर किया, दिलों को राहत मिली कि नहीं, यही कि अल्लाह पर तवक्कल रखना है, यही कि मुसीबत आ गई तो तकदीर पर यकीन है कि इसका मुझे अजर मिलेगा, यही कि दुआओं में बहुत बड़ी ताकत होती है, ये बार बार जब हम तसव्वुर करते हैं तो समझ में आता है कि इससे दिलों को राहत मिलती है। अब गौर कीजिए, अल्लाह सुभान ताला ने सूरह रौद सूरह नंबर 13 की आयत नंबर 88 में कहा, सूरह रौद सूरह नंबर 13 आयत नंबर 28 में कहा, अल्लज़ीना आमनु, जो लोग ईमान लाते हैं, वतत्मइन्न क़ुलूबहुम बिज़िक्रिल्लाह, उनके दिल इत्मीनान वाले हो जाते हैं, राहत पहुंच जाती है
जब वो अल्लाह का जिक्र सुनते हैं। आयत खत्म नहीं होती, अल्लाह ने कहा अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल क़ुलूब, बेशक अल्लाह के ही जिक्र में मोमिनों के लिए दिलों में सुकून है। आज अगर हमको दिल में सुकून चाहिए, इस कुरान को अपने अपने घरों में खोलिए, इसके तर्जुमे को पढ़िए, इसके मफहूम को पढ़िए। आप ताज्जुब करेंगे बात पर कि जैसे ही आप उठते बैठते कुरान का मफहूम पढ़ते हैं, कुरान की आयात पढ़ते हैं, ऐसा लगता है कोई मुसीबत में आप हैं या कोई खुशी का मौका है। हर हाल में जब आप कुरान पढ़ेंगे, ऐसे लगता है कि ये आयत जब मैंने पढ़ी, अल्लाह ने ये आयत सिर्फ मेरे लिए नाजिल की, वो मखसूस वक्त वो आयत पढ़ना आपकी तकदीर की निशानी। तो इस कुरान को वैसे आप पढ़िए इंशाल्लाह। बिलाखिर मैं अपने इस दरस कुरान को दो दलाइल कुरान से पेश कर मुकम्मल करना चाहती हूँ। जैसे कि अल्लाह सुभान तआला ने इस सूरे में अलम नशरह लक सदरक कहा कि हमने आपके सीने को आपके लिए नहीं खोल दिया है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सीने को खोलना, दिलों को अल्लाह की तरफ रागिब करना। आप गौर कीजिए कि जब कभी हमारे पास आयत या बयान होते हैं, हम अल्लाह के इस कलाम से एक दुआ पढ़ते हैं, रब इशरह ली सदरी, अल्लाह मेरे लिए मेरे सीने को खोल दीजिए, वयस्सिर ली अमरी, और मेरे काम को आसान कर दीजिए, वहलुल उकदतम मिन लिसानी, और मेरी जुबान में जो घाटी जो है, जो तकालीफ, जो रुकावट हो रही है लोगों को हक बताने की, इसको मुझसे दूर कर दीजिए, यफकहु कौली, ताकि लोग मेरी बात को सुन लें। यह दुआ मूसा अलैहि सलाम ने की, जिसका जिक्र कुरान में सूरह ताहा सूरह नंबर 20 आयत नंबर 25 से 28 में आया है। अल्लाह ने मूसा अलैहि सलाम की दुआ कबूल की। अल्लाह ने सूरह नशरा में कहा ए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या हमने आपके सीने को आपके लिए नहीं खोल दिया। अल्लाह ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोशिशें, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इतनी बड़ी नेमत से नवाज दिया। आज आप और मैं भी अल्लाह सुभान तआला से गिड़गिड़ाकर हिदायत की दुआ मांगेंगे, कोशिश करेंगे, तो अल्लाह सुभान तआला हमारे सीने को भी इस्लाम के लिए खोल देंगे, शरीयत हमारे लिए आसान कर देंगे, शरीयत पर हमको गैर जरूरी के सवालात नहीं आएंगे कि ये इस्लाम में क्यों है, वो इस्लाम में क्यों है। आपको इस्लाम खालिस अपने फितरत पर है बोलकर आपको समझ में आ जाएगा इंशाल्लाह। और दूसरी चीज, अल्लाह सुभान तआला ने सूरह यूनुस की आयत नंबर 57 में फरमाया या अय्युहन नास, ए इंसानों, قَدْ جَاءَتْكُمْ مَوْعِظَةٌ مِّن رَّبِّكُمْ, अल्लाह सुभान व तआला एक हुक्म तुम पर नाजिल कर रहे हैं, وَشِفَاءٌ لِّمَا فِي الصُّدُورِ, जो शफा है मोमिनों के दिलों के लिए, मोमिनों के सीनों के लिए शफा है, وَهُدًى وَرَحْمَةٌ, और ये हिदायत है और रहमत है। और अल्लाह सुभान तआला ने इन आयत में खास तौर पर वादे कर दिया कि अगर राहत दिल चाहिए, अगर दुनिया में सुकून चाहिए, आखिरत में भी सुकून चाहिए, तो खूब अल्लाह से तौबा इस्तिगफार पढ़ो, अल्लाह सुभान तआला की इन आयात की तिलावत करो, लोगों में इसको आम करो, और समझ जाओ कि दिलों का सुकून सिर्फ अल्लाह के कलाम से ही मिल सकता है। इसी के साथ मैं अपने इस दरस कुरान को मुकम्मल करना चाहती हूँ। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।